give permission to start, sir. Morning, everybody. Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of Sri K. Dugra Prasad, Director General CRPF, I extend hearty welcome to Dr. Naresh Kalyan. He has consented to deliver a talk on heart to heart, preventing heart disease. Before we proceed, sir, may I request our DG to welcome Dr. Naresh Kalyan. In addition to the officer sitting here, sir, we have live feed to all the sectors, zone, and training institute all over India, sir. So your talk will be heard by them, sir. And after the talk, sir, we'll have interaction, sir. And before we proceed, I request our doctor, Rajesh Garg, sir, come down to CRPF. He'll introduce you, sir. Good morning, everybody. Respected DG, sir. ADG sir, and all senior officers. As a doctor, I, Dr. Rajesh Garg, feel honored today to introduce to this august gathering a living legend of medical fraternity, Dr. Naresh Kalyan. It's a proud moment of my life to share his endless achievements, his humbleness, and his special space for armed forces in his heart. Dr. Naresh Kalyan is a renowned cardiovascular and cardiothoracic surgeon, a graduate from King George Medical College, Lucknow. Was trained and practiced at New York University Medical Center, Manhattan, USA. He is a diplomat from American Board of Surgery and also a diplomat from American Board of Cardiothoracic Surgery. Presently, Dr. Kalyan is the chairman and managing director of Medanta, the Medicity, a 1,500-bedded multi-super specialty institute. Dr. Kalyan had a dream to offer state-of-the-art treatment facilities at an affordable cost to his fellow nationals. And his dream became reality in the form of Medanta, the Medicity. Before living his dream, Dr. Kalyan was executive director and founder of the Scott Heart Institute and Research Center. The center was conceptualized, created, and managed by Dr. Kalyan from 1987 to May 2007. This revolutionized the cardiac care in the country. He also worked as a senior consultant, cardiovascular surgery at Apollo Hospital, Sarita Vihar, New Delhi, from June 2007 to December 2009. He has been decorated. मेरा रिक्वेस्ट बोल तो अच्छा आदमी है इसकी बात सुन लो लेकिन लंबा ही हो गया क्या बहुत I mean, we all know it. The thing is that the fact remains that this is one of the few times that I have seen this hall overflowing. Yes. I have not seen so many at this hall on many occasions. Actually, there are guest speakers come from outside. So, I think you are going to speak on a topic which is closest to their heart. So, please go ahead. Thank you, Dr. Sam. I can vouch for personally. Good morning and thank you for this privilege of being with you, the elite protectors of our country, and I must say at least I thank you on a daily basis for what you guys do. And I was DG that we feel so indebted that we sleep well, our families are protected because of the day and night that you gentlemen are 24/7 guarding us wherever we are. So thank you for that. So today, actually tomorrow is Heart Day. So this is an opportune time to remind ourselves of what are the dangers that we are facing as individuals, for ourselves, our families. So let me start. Who's got the you got? Thank you. Yeah. Is that the first slide? Oh, it should go way back. You go to home.
We will come back to you. Yeah, that's it. Okay. So, give me the first slide, please. This is just to drive home the fact. You like it in English? Is that good? Or Hindi? English. Huh? English. English probably better, but then. No, I can do it. But mixer. And we got English. Yeah. Okay. So this slide will show us that 50% of all deaths in India are going to be related to some way or the other to heart or cardiovascular disease. So that's a huge number. We know that 6 crore people in India have heart disease. We also know that 12% of Indians in the urban areas will get a heart attack or some form of heart disease. And 6 to 8% of people living in the rural areas will also be affected by heart disease. So it's a huge number, given the size of our population. If we keep letting it go the way it's going, there is not enough money in the world to treat everybody who will develop heart disease. So that's how serious the problem is. Next slide, please. The double jeopardy that we are seeing from is that diabetes is also, we are the capital of diabetes in the world. So 4.8 crore people in India have diabetes. That God forbid if you have diabetes and heart disease together, which is very common, the heart gets damaged before the person knows that they are getting heart trouble. So I want to keep you to keep it in mind, and on the next slide, please. I want to tell you how it comes to, this probably is the most important slide as far as the individual is concerned. So agar jo aap dekhoge, jo upar wali jo photo hai, uske andar yellow jo hai, that is the deposition of cholesterol in the arteries. Aur ye aiste aiste badhti hai, ek din mein nahi hoti, ye 10-15 saal lag jate hain isko bante hue. और जब ये 99% से ऊपर हो जाता है तो एक दिन वो ब्लॉक हो जाएगा. मैं आपको दिखाता हूँ कैसे होता है. सो इससे बचने के लिए आपको ये जो 9 चीजें हैं इसके ऊपर आप ध्यान रखेंगे तो दैट विल बी द बेस्ट मेमोरी यू विल गेट टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ. सो ये पता है हमें कि पहले दो सर्कल जो है लेफ्ट पे एज और फैमिली पे हमारा कोई कंट्रोल नहीं है. एज का हिसाब ये है कि अगर जो हम 40 क्रॉस करते हैं जब, तब ये डेपोजिशन शुरू हो जाता है. एक्सेप्ट जिन लोगों की फैमिली में हार्ट डिजीज है, जैसे किसी के माता पिता को है, तो उनका चांस डबल हो जाएगा. सो मैंने बोला कि 10-12% है हमारा चांस, बिकॉज वी आर इन द अर्बन एरियाज. दैट विल बिकम 25% फॉर पीपल इफ योर मदर और फादर हैव हार्ट डिजीज. इफ योर मदर एंड फादर हैव डायबिटीज, then there is a 25% chance that the children will get diabetes. And if both have diabetes, then the children have 50% chance of developing diabetes. So ye do facts dhyan rakhna hai. Kyun? Ki ye jinki ye family history aur jinki age badh jati hai, uske andar ye double jeopardy un logon ke liye har waqt present rahegi. Ye knowledge hone se hamare ko kya fayda hai? Hum ye aaj kehte hain ki agar jo hum before the age of 30 ये पता कर लें कि आपकी फैमिली में डिजीज थी, आपकी फैमिली में डायबिटीज है, तो दोनों से बहुत हद तक बचाया जा सकता है, क्योंकि उनके रिस्क फैक्टर्स को हम शुरू से ही मॉडिफाई करते हैं. तो सिर्फ इतनी नॉलेज ही आप ध्यान में रखेंगे कि मेरे पेरेंट्स को है तो मेरा चेकअप जल्दी होना चाहिए. हम वैसे भी कहते हैं कि अगर जो 30 साल की उम्र तक हम एक प्रिवेंटिव चेकअप कर लेंगे तो हमें पता लग जाएगा कि ये जो रिस्क फैक्टर्स जिनकी मैं बात कर रहा हूं उसमें कितने आप में हैं और उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा. हाई बीपी जो हमने, मैं बता रहा था डीजी साहब को कि हमने दिल्ली पुलिस में एक स्टडी करी थी, 10-15 साल पुरानी स्टडी है, जिसमें 26% जो पुलिस ऑफिसर थे उनको हाई ब्लड प्रेशर था या होने वाला था और उनको पता नहीं था कि उनको है. क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर आपका हो जाएगा तो आपको पता नहीं लगेगा जब तक हेडेक होने लगे, तभी आप जाओगे डॉक्टर के पास कि मेरे पास हेडेक है. अगर जो आप लोगों का एज ऑफिसर्स आपका एनुअल चेकअप तो होता है, तो ये देखना है कि जो टेंडेंसी है उसके लिए
दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए. वन इज एक्सरसाइज विच आपकी लाइफ में होगी एक्सरसाइज नॉर्मल, बट दूसरा मैं डीजी साहब को बता रहा था योगा इज द बेस्ट थिंग यू कैन डू टू योरसेल्फ टू ब्रिंग डाउन योर ब्लड प्रेशर. क्यों? कि होता क्या है कि एक बॉडी के अंदर दो चीजें हैं, एक को कहते हैं हम सिंपथेटिक नर्वस सिस्टम, दूसरों को कहते हैं पैरासिंपथेटिक नर्वस सिस्टम. बॉडी को कंट्रोल करने के लिए दोनों का बैलेंस होता है. जब कोई डेंजर आपके सामने आएगा तो सिंपथेटिक बहुत हाई हो जाएगा कि आपकी रिस्पॉन्स जो लेवल है वो इमीडिएटली एड्रेनलिन आएगी, सेरोटोनिन आएगी, वो ब्रेन में जाएगी तो आपको एक अलर्ट रिस्पॉन्स होगा, जैसे हम कहते हैं फ्लाइट फ्रॉम फ्राइट, कि अगर जो मेरे को कोई सांप दिखेगा तो मैं भागूंगा वहां से. सो इसीलिए ये जो रिस्पॉन्स है वो सिंपथेटिक. जब आप रिलैक्स कर रहे हो वो पैरासिंपथेटिक ऊपर जा रहा है और सिंपथेटिक नीचे आ रहा है. अगर जो अपने आप को आपने डेली स्ट्रेस से अगर जो आप मुक्त करोगे अपने आप को, वो सिर्फ 5 से 10 मिनट अगर जो ब्रीदिंग एक्सरसाइज करोगे योगा की, और अलोम विलोम इज वेरी सिंपल, आप गाड़ी में कर सकते हो, कहीं भी कर सकते हो, दफ्तर में बैठे कर सकते हो, उससे ये पैरासिंपथेटिक और सिंपथेटिक टोन में बैलेंस आता है. तो ये आप लोगों के लिए तो मेरे ख्याल डबली वो है, क्योंकि आप लोगों को तो ऐसी खबर सारा टाइम ही मिलती है कि क्या हो गया हमारे जो जवान है वो डेंजर में है, ये है वो है. सो आई थिंक ये इस पे आप ध्यान रखेंगे तो दिस यू विल बी एबल टू कंट्रोल प्रिवेंशन ऑफ ब्लड प्रेशर एज यू गो अलोंग. सॉल्ट मॉडरेट अमाउंट में खाना है. एडिशनल सॉल्ट जो हम डालते हैं अपनी जो कुकिंग में वो ठीक है, एडिशनल सॉल्ट से भी ब्लड प्रेशर की टेंडेंसी होती है. तो ये तीन चीजों का ध्यान रखें प्लीज. डायबिटीज जो मैंने बताया कि हेरेडिटरी है, जैसे थोड़ी बहुत हार्ट डिजीज भी है, तो डायबिटीज में भी अगर जो हमें पता लग जाए कि आप लोगों का टेंडेंसी है बढ़ने की ब्लड शुगर की, तो देन अगेन बाय डाइट एंड एक्सरसाइज यू कैन कंट्रोल इट टू अ लार्ज डिग्री. बाकी जो है वो हम देखते हैं कि जैसे डिरेंज ब्लड, एक बार ब्लड टेस्ट हो जाएगा तो पता लग जाएगा कि कोलेस्ट्रॉल का क्या लेवल है. स्मोकिंग और टोबैको ये दोनों बहुत ही हानिकारक हैं, इसलिए कि जब भी आप निकोटीन लेंगे किसी फॉर्म में वो सीधा आपकी आर्टरीज को कंस्ट्रिक्ट करेगा. और मैं अभी आपको दिखाता हूं कि क्या इफेक्ट पड़ता है कंस्ट्रिक्टेड आर्टरीज में. स्ट्रेस जो मैंने आपको बताया, योगा इज द बेस्ट वे ऑफ गेटिंग रिड ऑफ स्ट्रेस. ये अगर जो आप इनकॉर्पोरेट कर लोगे, मैं आई साउंड लाइक मिस्टर मोदी बट मैं खुद 30 साल से कर रहा हूं, सो आई कैन से विद कन्विक्शन कि योगा एंड माई लाइफ इज, मतलब आप जैसी डेंजर वाली नहीं है पर स्ट्रेस वाली मेरी लाइफ भी 12 घंटे है. तो मैं बता रहा था कि मैं शाम को जब मैं गाड़ी में बैठता हूं मेरा पहला रिएक्शन ये है, क्योंकि 12 घंटे में काफी स्ट्रेस हो जाता है, क्योंकि उसमें से 7-8 घंटे मैं ऑपरेटिंग रूम में रहता हूं और बाकी जब 2-3-4 घंटे बाहर निकलता हूं तो या पेशेंट देख रहा होता हूं या प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा होता हूं, कोई ना कोई, सो काफी स्ट्रेस होती है. इसीलिए 5 मिनट अगर जो आप अलोम वलोम करें तो आप देखेंगे कि कितना जो लेवल ऑफ स्ट्रेस है घर पहुंचने से पहले, यू आर ऑलवेज बैक इनटू ए नॉर्मल स्टेट. सो दैट वो जैसे पुराना एडेज है कि घर पहुंचते हुए किस द डॉग एंड किक द वाइफ क्योंकि यू आर इरिटेटेड, वो चीज वो खत्म हो जाएगी और आप अपनी फैमिली से अपनी मतलब नॉर्मल तरीके से डील कर सकते हो. ओबेसिटी एक हर एक का एक चार्ट होता है जिसमें हाइट और एज का एक चार्ट अवेलेबल है जिसमें आपका आइडियल बॉडी वेट मिल जाएगा. वो बॉडी वेट से अगर जो आप 10% में रहोगे ऊपर नीचे तो उसका कोई हार्म नहीं है. द मोमेंट वो 10% से ऊपर चढ़ने लगे तो ये हार्ट डिजीज, डायबिटीज, कैंसर, किडनी डिजीज, लिवर डिजीज, ये सब पे इफेक्ट पड़ेगा. सो हमारी क्या एफर्ट है कि वो एक अपना एक हर घर में एक वेइंग स्केल होना चाहिए, नहीं है तो बर्थडे प्रेजेंट मान लो. हर रोज सुबह एक ही टाइम में, जैसे मैं खुद नहाने के टाइम सुबह बिफोर मैं नहाने जाता हूं तो वहीं पड़ा हुआ है वेइंग स्केल, उसमें वे कर लेता हूं, मुझे पता लग जाता है कि कल कितना पाप किया था, आज उसको कैसे ठीक करना है. सो अगर जो आप डेली करोगे तो ठीक रहेगा. अगर जो आपको पता ही नहीं लगेगा फिर जब तक पैंट्स टाइट होंगी तब आपको पता लगेगा तो वो लेट हो गया है. तो इसीलिए उस टाइम वेट लूज करना, खास करके जैसे एज बढ़ती जाएगी, बड़ा मुश्किल है. और यहाँ पे मैं लेडीज को और भी वार्न करूंगा क्योंकि आपके तो एक्सपेंडेबल वेयर होता है उसमें पता ही नहीं लगता, आदमी को तो एटलीस्ट
पैंट टाइट हो जाती है. सो इसीलिए बी केयरफुल. एक बार वेट चढ़ गया तो उसको निकालना बड़ा मुश्किल होता है, ये उसमें 10 times एफर्ट लगेगी. सो अगर जो आप कॉन्शियस रहेंगे तो वो जो मैंने आपको डिजीजेस बताई हैं, जैसे डायबिटीज है, हाई ब्लड प्रेशर है, कैंसर है, ये सब चीजों से लीस्ट चांस होगा आपको होने का. सो ये आपको देखना है कि और क्या होता है, हम सोसाइटी में क्या कहते हैं कि वो आदमी इतना फिट था, वो इतनी एक्सरसाइज करता था, फिर भी देखो उसको हार्ट अटैक हो गया. इसका मतलब ये नहीं है, एक ऐसे आदमी को जैसे जिसे ये एग्जांपल मैंने दिया होगा तो 100 ओबीस लोगों को, डायबिटिक्स को, हाई ब्लड प्रेशर वालों को होगा. तो हमें उसका एग्जांपल नहीं देखना है, हमें उनका देखना है जो जिनकी सेहत खराब है. सो दैट इज 90% मोर देन दिस वन इंडिविजुअल. सो नेक्स्ट स्लाइड. तो ये दिखा रहा है आपको कि कोरिलेशन है, जैसे कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ता जाएगा हार्ट डिजीज का लेवल भी बढ़ता जाएगा, आपकी चांसेस ऑफ बिकमिंग गेटिंग अ हार्ट अटैक विल इंक्रीज. सो हम क्या कहते हैं कि जितना हम उसको बेस लाइन की तरफ रखें, 200 की तरफ रखें, उतना ही आपका चांस है कि आप मुक्त हो सकते हो हार्ट डिजीज. नेक्स्ट स्लाइड. तो सिंप्लीफाई करने के लिए हमने ये मेटाबॉलिक सिंड्रोम डिस्क्राइब किया है और ये इंडियंस के लिए किया आपने. तो नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. तो इसमें जो पॉइंट्स हैं हमारे, एक तो मैंने बताया आपको कि अगर जो 36 inches से ज्यादा वेस्ट हो तो एक रिस्क फैक्टर मानते हैं. वुमेन में 32. ब्लड प्रेशर अगर जो 130 अब रिवाइज करी है हमने इसकी, अगर इफ इट इज ओवर 140 एंड लोअर वन इज ओवर 90, That's another risk factor. Blood sugar, अगर जो diabetic है तो that's the third risk factor. अगर जो blood में आपके triglyceride जो एक component है चर्बी का blood में, वो ज्यादा है तो that's the other. And HDL है जो अच्छी cholesterol है, अगर जो उसका level low होगा तो वो. So 5 risk factors में से अगर जो 3 risk factors आपको है तो आपका chance heart disease होने का एटलीस्ट डबल हो जाएगा. सो यही अगर जो हम अपने आप को मेजर करते रहे अपनी रेगुलरली, तो यू कैन एक्चुअली ब्रिंग योर सेल्फ बैक टू नॉर्मल रिस्क ऑफ बिलो 10%. नेक्स्ट स्लाइड. सो होता क्या है कि ये कट सेक्शन है एक आर्टरी का, इसमें आप देखोगे अगर जो कि जो इनर लाइनिंग है जिसमें हमने एंडोथेलियम लिखा हुआ है ऊपर से, वो एंडोथेलियम इतना स्मूथ होता है कि सारी जिंदगी आपका ब्लड आर्टरीज में चलता है बिना इस आर्टरी वॉल से चिपके या क्लॉट बनाए. पर जैसे ही जैसे आपकी उंगली कट जाए तो बाहर ब्लड निकलता है तो क्लॉट हो जाता है. जैसे ही रफ सरफेस पे ब्लड टच करेगा उसमें क्लॉटिंग टेंडेंसी उसी टाइम शुरू हो जाएगी. ब्लड का मैकेनिज्म ऐसा है. सो आपको देखना है कि आपको अपनी लाइफ के लिए अपनी आर्टरीज इस लेवल पे रखनी है. नेक्स्ट लाइफ. तो होता क्या है कि अगर जो हाई कोलेस्ट्रॉल हो तो ये जो रेड और सेल मैंने दिखाए और जो बड़ा व्हाइट सेल है ये वो ब्रेक करके इंटीमा से जो मैंने बताया इनर लाइनिंग है वो नीचे इकट्ठा होना शुरू हो जाता है आर्टरी की वॉल में. नेक्स्ट लाइन. और ये एक दिन एक बड़ा ब्लॉक बन जाएगा जिसको हम एथेरोमा कहते हैं या प्लाक कहते हैं. वो जितना बड़ा होता जाएगा तो वो इनर लाइनिंग को स्ट्रेच करेगा और वो एक दिन टूट जाएगा, उसको तोड़ देगा क्योंकि स्ट्रेच इतना ही हो सकती है वो आर्टरी. नेक्स्ट लाइन. तो जिस जब मोमेंट वो टूट जाएगी इनर लाइनिंग ब्लड क्लॉट हो जाएगा उसको. दैट इज हाउ अ हार्ट अटैक अकर्स. सो नेक्स्ट लाइन. तो हार्ट डिजीज को हम 3 हिस्सों में बांट सकते हैं. नेक्स्ट वन. नेक्स्ट लाइन प्लीज. सो पहला जो है कि आपको कोई तकलीफ नहीं है, आप बिल्कुल नॉर्मल हो, भाग दौड़ रहे हो, पर आपके एनुअल चेकअप में पता लग गया कि कोलेस्ट्रॉल हाई है या ट्रेडमिल टेस्ट पॉजिटिव है तो ब्लॉकेजेस बनने शुरू हुए, तो वो बेस्ट तरीका है उस टाइम हमें पता लग जाए तो 90% से ज्यादा चांस है कि उस टाइम उसको रिवर्स कर सकते हैं और उसको दवाइयों से ठीक कर सकते हैं. नेक्स्ट जो होता है तरीका वो है कि जब ब्लॉकेजेस 80-90% पहुंच गए और एक शख्स को एंजाइना जिसको हम कहते हैं जब चलने में या कोई स्ट्रेसफुल काम में चेस्ट पेन
और वो चेस्ट पेन यूजुअली लेफ्ट साइड में होती है पर राइट में भी हो सकती है और लेफ्ट आर्म में भी जा सकती है और जबड़े में भी जा सकती है और जब रुकने से वो ठीक हो जाए आस्ते आस्ते तो इसका मतलब वो हार्ट से हो सकती है क्योंकि हमारा जो खाना है उसमें इतना मसाला है कि हम सोचते हैं कि ये वो एसिडिटी हो रही है। एसिडिटी और हार्ट डिजीज की कंफ्यूजन में हजारों जाने रोज चली जाती है क्योंकि लोग डॉक्टर के पास जाते ही नहीं वो अपना मतलब कोई ना कोई एंटासिड लेते रहते हैं। तो इसका रूल क्या है अगर जो ये पेन हो रहा है और आपने वो पुदीना हरा अमृत धारा कोई भी आपने एंटासिड ले लिया और उसका 15 मिनट में असर नहीं हुआ देन आपको क्लोजेस्ट डॉक्टर या हॉस्पिटल या नर्सिंग होम में जाना चाहिए अपना कार्डियोग्राम करा लेना चाहिए उससे पता लग जाएगा कि ये कोई फिक्र की बात है कि नहीं। मैं आपको कितने बता सकता हूं कि ऐसे लेक्चर मैं लास्ट 25 साल से दे रहा हूं इंडिया में कितने लोगों का नेक्स्ट मंथ टू मंथ थ्री मंथ में एक बहुत फेमस क्रिकेटर है उसकी वाइफ ने लेक्चर सुना उसी दिन रात को उसको यही सिम्टम्स हुए वो हॉस्पिटल ले आए उसको और एंजियोग्राफी करी तो राइट आर्टरी बंद थी उसमें स्टेंट लगाया आज कोई 22 साल हो गए वो आज तक ठीक है। सो इसका अगर जो टाइमली एक्शन किया जाएगा तो 99% चांस है आप ठीक रहोगे। तीसरा तरीका है जो नेक्स्ट स्लाइड पे वो है हार्ट अटैक। अब हार्ट अटैक का क्या होगा कि अगर जो हार्ट अटैक होता है तो 10-15% लोग हॉस्पिटल पहुंचने से पहले ही ऊपर चले जाते हैं और 10% उसके बाद पहले साल में ट्रीटमेंट के बावजूद भी लाइफ चली जाती है। नेक्स्ट लाइन सो इसका मैं आपको डिफरेंशियल बता रहा हूं अगर जो हमें पहले पता लग जाए हार्ट अटैक से और जैसे मैंने बोला डायबिटिक्स को चेस्ट पेन होता नहीं है क्योंकि उनकी हार्ट की नर्व जो है वो डेड हो जाती है डायबिटीज उनको वार्निंग नहीं मिलती तो उनको तो अपना प्रिवेंटिव चेकअप और भी जरूरी फ्रीक्वेंट हर साल कराना है। अगर जो आप 99% में आ गए तो आपकी लाइफ पूरी चलेगी यू कैन इवन बी बैक इन द फोर्सेज आई हैव सर्टिफाइड सो मेनी पायलट्स आफ्टर डूइंग द टेस्टिंग एंड थिंग्स लाइक दैट इवन बाईपास इनफैक्ट न्यूयॉर्क में मैंने एक टेस्ट पायलट जो F-16 का टेस्ट पायलट था उसका ऑपरेशन किया दे पुट हिम एयरफोर्स पुट हिम थ्रू एवरी पॉसिबल टेस्ट एंड ही पास्ड अ लॉट एंड दे गिव हिम द सर्टिफिकेशन। वो करता क्या था ऑक्सीजन लेवल टेस्ट करता था फ्रॉम 70,000 फीट ही यूज्ड टू डाइव टू 30,000 फीट एंड देन गो अप अगेन सो ही वाज रियली अ स्ट्रेसफुल जॉब बट ही कुड डू इट बट प्रोवाइडेड यू द हार्ट इज नॉट डैमेज्ड क्योंकि अगर जो हार्ट डैमेज हो गया तो देन यू विल नेवर बी नॉर्मल। जैसे आज के दिन में आर्मी में भी है और हमारा है जैसे आप कमर्शियल ये मर्चेंट नेवी है मर्चेंट नेवी में कि कोई प्रॉब्लम है कि मेनी मेनी पीपल कम के उनको वाइल दे वर एट सी हार्ट अटैक हुआ। अब उनकी प्री रिक्विजिट क्या है कि एंड दीज आर यंग पीपल 30-35 लेस देन 40 कि इफ योर हार्ट फंक्शन इज बिलो 40% यू कैन नॉट गो बैक टू सी। सो कितने लोग हैं जो अगर जो उनका प्रिवेंशन हो जाता तो दे वुड हैव बीन एबल टू कंटिन्यू अपना करियर पर अगर जो वो 40% पे आ गए या नीचे आ गए तो देन दे विल नेवर बी एबल टू गो बैक टू सी। सो दैट इज वाई आई एम सेइंग अगेन एंड अगेन कि द एडवांटेज इज लॉस्ट दैट 99% एडवांटेज इज लॉस्ट टू 80% इफ यू मिस द सिम्टम्स और प्रिवेंटिव चेकअप वॉज नॉट डन। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आप चाहता हूं कि अपनी लाइफ में करें क्योंकि जिसको हार्ट अटैक हो जाता है वो बच भी जाता है तो ही विल नेवर बी 100%। He will be a burden on himself forever. He will be a burden on the family, and he will be a burden on the community and country at large. So, that is why I am stressing again and again. If you can save a heart attack, that is the best blessing you can get from God. Next slide. So, unfortunately, ho gaya. So, kya tests hain jo hum kar sakte hain? टेस्ट तो कई हैं बट ये एंजियोग्राफी से ही अगर जो हमें बहुत हाई सस्पिशन है कि ब्लॉकेजेस हैं तो एंजियोग्राफी से ही पता लगेगा कि क्या सिचुएशन है। नेक्स्ट स्लाइड। और जब एंजियोग्राफी हम करते हैं तो चार सिनारियोज निकल सकते हैं। अब ये आप लोग देखोगे अपने लिए नहीं तो अपनी फैमिली मेंबर वगैरह के सामने आपको डॉक्टर कई बार ऐसी सिचुएशन फेस करनी पड़ेगी कि फैमिली मेंबर की एंजियोग्राफी हुई
आपको ये समझ आ जानी चाहिए कि जो डॉक्टर बता रहा है वो सही बता रहा है, क्योंकि थोड़ी नॉलेज होगी तो एटलीस्ट यू कैन डू सम कॉमन सेंस। तो अगर जो लेफ्ट अपर देखोगे आप, वो एक्चुअली बहुत इररेगुलरिटीज हैं बट ओवरऑल नॉर्मल है, उसको तो हम मेडिकल थेरेपी और रिवर्सल पे लगा सकते हैं कि इनकी डिजीज को रिवर्स किया जाए। जो अपर राइट हैंड में है वो जो है एक आर्टरी में वो ब्लैक स्पॉट है बीच में, आपको दिख रहा होगा, वो है ब्लॉकेज। इसमें एंजियोप्लास्टी हो सकती है क्योंकि शॉर्ट है, एक है या दो है, इनको हम स्टेंट से ठीक कर सकते हैं। जो लेफ्ट लोअर है वो जो है उसमें मल्टीपल लंबे ब्लॉकेजेस आप देख रहे हो कि आर्टरी जहां वो व्हाइट लाइन पतली हो गई वो ब्लॉकेज है, तो इस सिचुएशन में बाईपास से ठीक करना पड़ता है। और डायबिटिक्स में और जिनको सीवियर डिजीज हो ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, उनकी आर्टरीज बिल्कुल बंद हो जाती हैं, तो इनके लिए कोई अब लास्ट 10 ईयर्स तक तो कोई ट्रीटमेंट नहीं था, पर आज हम मैं बताता हूं कैसे हम स्टेम सेल से इनको भी हेल्प करते हैं। नेक्स्ट स्लाइड। सो अगर जो किसी को हो गया तो जो हमारे पास ट्रीटमेंट मोडालिटी, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, वो जैसे मैंने बताया इसको स्टेंट से कैसे ठीक करते हैं। नेक्स्ट, तो एक स्टेंट क्या है, एक वायर डालते हैं, ये जो येलो है ये वो ब्लॉकेज है, फिर हम ये इस वायर के ऊपर एक बलून है और मेटल स्टेंट है आगे। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो बलून को फुलाने से क्या होगा कि एक तो फैट जो है वो कंप्रेस हो जाती है, और नेक्स्ट स्लाइड, और ये जो स्टेंट है जिसको जो स्कैफोल्डिंग है मेटल का बना होता है वो उसको अंदर ही छोड़ देते हैं और बलून को निकाल देते हैं वापस। तो इससे क्या है कि वो हेल्प करता है कि वो आर्टरी जहां बंद थी उसको खुला रखे। इसके फायदे क्या है कि इसमें एक दिन आएंगे, दूसरे दिन हॉस्पिटल से जा सकते हैं। नुकसान सिर्फ ये है कि 10-15% स्टेंट्स जो हैं फिर रीस्टेनोसिस होगा, उनमें रीग्रोथ हो जाएगी। तो इसीलिए डायबिटिक्स में अगर जो 2 से ज्यादा स्टेंट लगाने हैं या नॉर्मल में भी 3 से ज्यादा लगाने हैं तो वो सूटेबल नहीं है। अगर जो ब्लॉकेजेस लंबी हैं तो स्टेंट इज नॉट सूटेबल, क्योंकि उसमें चांसेज ऑफ क्लोजर आर मच मोर। तो इसीलिए यू हैव टू बी डिसाइफर कि अगर जो वो मल्टीपल ब्लॉकेजेस हैं, एक पेशेंट स्टेंट से फायदा होगा कि बाईपास से फायदा होगा, यही डिसीजन हम लेते हैं। नेक्स्ट स्लाइड। तो अगर जो मल्टीपल है, तो तीन चीजें होती है, एक तो द लेंथ ऑफ द ब्लॉकेज, दूसरा लोकेशन। अगर जो वो आर्टरी के बिगिनिंग में है, जितना बिगिनिंग में होगा जिसको हम ऑस्टियल कहते हैं, वो उसके बंद होने के चांस बहुत ज्यादा होते हैं, 15-20%। तो अगर जो 3 स्टेंट लगाओ जो ऑस्टियम में, तो मतलब 60% चांस है कोई ना कोई बंद होगा। तो ये इसीलिए वी नाउ, नेक्स्ट स्लाइड, ये हमारे में कंट्रोवर्सी चलती है, आप रोज सुनोगे कि कोई कहेगा स्टेंट लगाओ, कोई कहेगा बाईपास करो। तो हमने क्या किया है, हमने अपने मेदांता में हार्ट टीम कॉन्सेप्ट शुरू किया। तो कोई भी पेशेंट आता है जिसके अंदर एक तो बिल्कुल क्लियर है बहुत मल्टीपल ब्लॉकेजेस हैं, लंबे हैं, वो कार्डियोलॉजिस्ट पहले ही कह देता है कि इसका सर्जरी होनी है। दूसरा है कि उसके एक दो ब्लॉकेज जैसे मैंने दिखाए हैं, तो पहले ही हम डिसाइड कर लेते हैं कि ये स्टेंट से फायदा हो सकता है इसको। ऑफ कोर्स वी डिस्कस इट विद द फैमिली। अबाउट 50% पेशेंट बीच में हैं जिनका दोनों तरफ से, मतलब अगर जो कार्डियोलॉजिस्ट बोले जी मैं करता हूं या सर्जन करे मैं करता हूं, तो पेशेंट का नुकसान हो सकता है उसके बीच में। सो व्हाट वी डिड वाज वी हैव स्टार्टेड द कॉन्सेप्ट ऑफ हार्ट टीम। हार्ट टीम क्या करती है कि ये 3 जने उस एंजियोग्राफी को देखेंगे और पेशेंट को देखेंगे, एक फॉर्म भरेंगे हम और अपनी अपनी ओपिनियन देंगे, और एंड में एक कॉमन ओपिनियन आ जाएगी कि इस पेशेंट के लिए ये बेस्ट चीज है। सो दैट कोई अकेला आदमी ये डिसाइड ना करे कि मुझे एंजियोप्लास्टी आती है मैं ये कर देता हूं, या मुझे सर्जरी आती है तो मैं कर देता हूं। सो दैट इज द बेस्ट ट्रांसपेरेंसी दैट हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड। इनफैक्ट नवम्बर में हमने एक वर्ल्ड कांग्रेस बुलाई है ऑन हार्ट टीम के इंडियन डॉक्टर स्पेशली, तो ये नॉलेज हो जाए कि हमारे अगेंस्ट जो एक्यूजेशन आज है कि एक्स्ट्रा स्टेंट लग रहे हैं या बाईपास अननेसेसरी कर दिया, उसको रोकने के लिए ये हर को ये अडॉप्ट करनी चाहिए ये टेक्निक इन योर इंस्टीट्यूशन, कि कोई भी कंट्रोवर्सी उठती है तो एक वो हार्ट टीम का फॉर्म होना चाहिए देखने के लिए कि आप लोगों ने क्या किया, ठीक किया कि नहीं। हाउ मेनी नंबर ऑफ स्टेंट्स आर यू राइटिंग? एज अ सेड, देखो ऐसा you have to individualize of course, but as a rule if you require in a diabetic 2 stents or more, then they should most likely go to bypass. Their life survival, safety and long term survival will be with that and trouble free.
स्टेंट का क्या है कि स्टेंट अगर जो एक दो लगे तो इट्स ओके इन द राइट पोजीशन यू हैव 90% चांस कि यू विल बी ओके. अगर जो वो ऐसी जगह लगता है जैसे लॉन्ग स्टेंट्स है या एट द बिगिनिंग ऑफ आर्टरी देन यू शुड बी रेडी कि मतलब ये आपको 60% चांस है लाइफ में फिर या बाईपास करना पड़ेगा या रिपीटेड स्टेंटिंग करनी पड़ेगी. सो इंडिया में एक और प्रॉब्लम है कि इकोनॉमिक्स भी ऐसी है कि जैसे आप लोग तो कवर्ड हो तो इट्स ओके दोनों तरफ से हो सकता है बट ये जो इंडिविजुअल पे करता है उसके लिए तो बहुत बड़ी डेवेस्टेटिंग चीज है कि अगर जो उसने 5-6 लाख खर्च दिए स्टेंट में फिर उसके बाद बाईपास की जरूरत पड़ी तो वो बेचारा तकलीफ में आ सकता है. सो ऑल दीज फैक्टर्स मस्ट बी केप्ट इन माइंड बिफोर यू डिसाइड कि व्हाट इज द बेस्ट फॉर अ पेशेंट. द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कि इट शुड नॉट बी टेकन डिसीजन शुड नॉट बी टेकन बाय वन पर्सन सिटिंग इन अ डार्क ऑफिस कि मैं खुद ही पेशेंट है और मैं हूं और कोई देखने वाला नहीं. सो क्या है कि जैसे बड़े इंस्टीट्यूशन है उसके अंदर मल्टीपल कार्डियोलॉजिस्ट हैं मल्टीपल सर्जन हैं मल्टीपल लोग देखने वाले हैं तो उसमें ट्रांसपेरेंसी इज बेटर क्योंकि यू कैन नॉट डू. ये छोटे हॉस्पिटल में जहां अकेले अकेले बैठा बंदा कर लेगा तो आई बी सी अ लॉट ऑफ अब्यूज कि 30% ब्लॉकेज था उसमें स्टैंड लगा दिया या अपॉइंटमेंट दैट वन मस्ट वेन एवर इन डाउट गेट अ सेकेंड ओपिनियन नो मैटर व्हाट इंस्टीट्यूशन आर यू इन. एक सेकेंड ओपिनियन ले लेनी चाहिए अगर जो टाइम हो तो इसीलिए दिस इज व्हाट आई वॉन्टेड टू एम्पावर यू विद. नेक्स्ट स्लाइड. सो मतलब अब ये है कि जो अब द वे वी डू सर्जरी नाउ जस्ट क्लिक इट अगेन देखें चलता है हाँ कि पहले हम करते थे हार्ट सर्जरी एक पेशेंट को हार्ट लंग मशीन पर डालते थे उसमें सारा ब्लड निकाल के प्लास्टिक में ऑक्सीजन करके फिर उसको वापस डालते थे तो बॉडी के ऊपर बहुत ज्यादा स्ट्रेस था. अब हम बीटिंग हार्ट पे कर लेते हैं कि ये पेशेंट का अपना हार्ट सर्कुलेशन कर रहा है और ये जो डिवाइस लगी हुई है इसको ऑक्टोपस कहते हैं जहां हम ज्वाइन कर रहे हैं दो आर्टरीज वो आप देख लें कितना स्टेल है और कितनी एक्यूरेसी से हम कर सकते हैं तो वो जो है बिना हार्ट को स्टॉप किए तो वो बॉडी के ऊपर जो आज के दिन में स्ट्रेस है वो आधा हो गया. उस आधा होने से क्या है कि रिकवरी फास्टर है सेफ्टी डबल हो गई और इसके अंदर जो हमारे बॉडी के जो सारे सिस्टम्स हैं वो डिरेंज नहीं होते. नेक्स्ट स्लाइड. तो ये जो है और जो अब पेशेंट्स पहले जाते थे वो पूरा ऊपर से लेके नीचे तक इतना 12 इंच का इंसिजन होता था अब 6-8 इंच में ही हो जाता है सो दैट द रिकवरी इज मच फास्टर सेफ्टी इज मच मोर. नेक्स्ट लाइन. और ये देखोगे कि हम लेफ्ट अंडर से ब्रेस्ट से भी कर सकते हैं तो ये तीन रशियंस आए हुए थे इकट्ठे तो मैंने उनकी फोटो ली. सो ये 2 हफ्ते आफ्टर सर्जरी है और ये घर जा रहे थे उससे पहले लिए. सो यू मतलब पूरा फंक्शनल हो सकता है आदमी इन स्पेशल केसेस. नेक्स्ट स्लाइड. और फिर हमने वाल्व्स चेंज करने के लिए पॉट एक्सेस शुरू किया वो भी रोबोटिक के साथ जिससे राइट ब्रेस्ट के अंडर से हम वाल्व चेंज कर लेते हैं. नेक्स्ट स्लाइड. और रोबोटिक से भी हम जो फ्रंट आर्टरीज हैं उनको बाईपास कर सकते हैं तो चेस्ट खोलने की. नेक्स्ट स्लाइड. सो ये है कॉन्सोल जिसपे सर्जन ऑपरेट करता है. So you will see me sitting on the console and working on the with the 3D vision 10 times magnification. The patient is 3 to 4 feet away from the console and there is a team you will see just now that every movement of my hand 1 centimeter is converted into 1 millimeter inside the body. So ye console jo hai ye command de raha hai to instruments which are the size of pencil which we have inserted in the body. तो आप देखोगे कि patient ये है ये robotic arms है इसके अंदर आप देखोगे कि ये जो robotic arms है ये command surgeon से ले रही हैं. So it is a what we call telemanipulation by high level of IT you can transmit your commands to these arms which have very little practice with आपको कि कैसे ये अंदर काम कर रहे हैं ये इंस्ट्रूमेंट्स बिल्कुल प्रिसीजन के साथ. ये बाईपास प्रिपरेशन के लिए लेफ्ट इंटरनल मेमोरी आर्टरी को निकाला जा रहा है ऑलमोस्ट नो ब्लड लॉस यू कैन टेक इट ऑफ वेरी वेरी प्रिसाइसली फिर वो बीटिंग हार्ट पे ही आर्टरी को ज्वाइन करा जाता है. ये सिर्फ प्रिपरेशन है उसके लिए. अभी आप देखेंगे कि इसके लिए स्पेशल स्टिचेस भी हैं
और स्पेशल इंस्ट्रूमेंट्स भी हैं, ये स्टिचेस जो हैं इनको टाई नहीं करना पड़ता, ये अपने आप ही टाई हो जाते हैं वो स्प्रिंग के साथ. सो 15 मिनट में यू कैन कंप्लीट द एनास्टोमोसिस. अनफॉर्चुनेटली जो जब बैक ऑफ द हार्ट को करना पड़ता है उसके लिए भी इंस्ट्रूमेंट्स डेवलप नहीं हुए, बट फ्रंट के लिए अगर जो हम करते हैं, नेक्स्ट स्लाइड आप देखेंगे, पेशेंट जो है कैन गो होम विद जस्ट फोर लिटिल होल्स एंड गो होम इन 48 आवर्स इंस्टेड ऑफ 5 डेज. तो ये कई कई चीजें टेक्नोलॉजिकली इम्प्रूव हुई है टू बी एबल टू डू दिस काइंड ऑफ वर्क. नेक्स्ट स्लाइड. एंड ये स्टेम सेल्स है. नेक्स्ट स्लाइड. अभी टाइम हो गया काफी तो मैं आपको जरा स्किप करूंगा, जल्दी ये बताता हूं आपको कि नेक्स्ट स्लाइड कि हम पेशेंट का ही ब्लड निकाल के उसके स्टेम सेल्स एक्सट्रैक्ट करके उसको इंजेक्ट करते हैं स्पेशल इंस्ट्रूमेंट्स के साथ. नेक्स्ट स्लाइड. और उससे वो स्टेम सेल्स डालने से क्या हो रहा है कि ये नई जिसको कहते हैं न्यू एंजियोजेनेसिस, नई छोटी छोटी आर्टरीज होती हैं जिससे मसल की ब्लड सप्लाई इंप्रूव हो जाती है. नेक्स्ट स्लाइड. तो ये उनके लिए है जिनकी आर्टरीज टोटली बंद हो गई हैं, जो ना बायपास हो सकता है ना स्टेंट हो सकता है, उनके लिए बेस्ट है. बट व्हाट वी ऑलवेज से, जैसे मैंने शुरू में बोला था, द मेन थिंग इज टू बी एबल टू प्रिवेंट इट. तो एक तो अर्ली डिटेक्शन हो सकता है कि किसी को हो रही है तो कैसे जल्दी किया जाए. नेक्स्ट स्लाइड. और उसके लिए हम नई डिवाइसेज आई हैं जिससे हम थिकनेस ऑफ द आर्टरीज देख सकते हैं. नेक्स्ट स्लाइड. नेक्स्ट स्लाइड के बाद इससे पता लग जाता है कि अगर जो आपकी इनर लाइनिंग थिक हो रही है तो आपको हार्ट डिजीज का प्रॉब्लम है. नेक्स्ट स्लाइड. और इससे हम एक और देख लेते हैं कि कितनी फ्लेक्सिबिलिटी रह गई. नेक्स्ट स्लाइड. ये दो नेक्स्ट स्लाइड दिखा दो. ये स्पेशलाइज है. ये 256 स्लाइस सीटी जो है ये काफी हैंडी आया है क्योंकि जिनमें हमें हाई सस्पिशन है उनके अंदर जो एंजियोग्राफी कैथेटर डाल के नहीं जरूरत नहीं है, इसके अंदर वेन में ही डाई डाल के नेक्स्ट स्लाइड फोटोग्राफ आ जाएगी कि कहां कहां क्या ब्लॉकेज है. नेक्स्ट स्लाइड. और उसमें ये दिख जाएगा, जैसे ये जो ऑरेंज लाइंस हैं ये आर्टरीज हैं, दे आर नॉर्मल. नेक्स्ट स्लाइड. पर आप देखोगे इसके अंदर कि एक ब्लॉकेज आ गया जहां वो ब्लैक लाइन नैरो हो गई. तो बिना कैथेटर डाले हमें डायग्नोसिस हो गया कि पेशेंट को काफी सीवियर ब्लॉकेज है. तो इसीलिए हाँ, तो इसका मैंने इसलिए मेंशन किया था 256 स्लाइस कि 256 स्लाइस में रेडिएशन नहीं मिलती, तीन चेस्ट एक्सरे जितनी मिलती है. पर जो 64 और 128 स्लाइस हैं उनके अंदर वो द रेडिएशन इज लाइक 30 चेस्ट एक्सरे. सो इसलिए उसको अवॉइड करना है. तो जब कहीं जाएं अगर जो वो वहां करवाना भी हो तो पहले पूछ लें कि कितने स्लाइस का सीटी है. अगर जो 256 और अबव है तब तो ठीक है, उससे बिलो है तो ट्राई टू अवॉइड इट. नेक्स्ट स्लाइड. यू कैन एटलीस्ट स्क्रीन के अगर जो शुरुआत है तो हम उसको रिवर्स कर देंगे, अगर जो बहुत क्रिटिकल है तो फिर उसको ट्रीट करेंगे. या मेनी प्लेसेज, बट 256 स्लाइस मे नॉट बी अवेलेबल इन द स्मॉलर प्लेसेज. 256 स्लाइस इज मेनली इन मेजर इंस्टीट्यूशन. बट दिस 256 स्लाइस इज इट कवर्ड इन मोस्ट ऑफ दिस इंश्योरेंस. हाँ, वो जो आपका जो भी जैसे CGHS का है उसके अंदर इस कवर. अच्छा, सो जस्ट लिटिल बिट ऑफ एडवाइस अबाउट के हाउ टू मैनेज योर सेल्फ. तो ये थोड़ी सी सीरियस मामला है कि जो चीजें आपको सबसे ज्यादा पसंद है वो सबसे कम खानी है. तो तली हुई चीजें और स्वीट्स मिनिमम, डेयरी प्रोडक्ट्स एंड मीट्स मतलब सेकंड लीस्ट, वेजिटेबल्स फ्रूट्स आर वेरी गुड एंड कार्बोहाइड्रेट्स बट नॉट रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स जैसे चीनी, आलू, मैदा आर नॉट गुड एंड चावल लाइक पॉलिश्ड राइस आर नॉट. सो थोड़ा बहुत तो खाना ठीक है बट ओवरलोड नहीं करना चाहिए. लाइक लोग देखते हैं पूरी थाली भर के चावल खाते हैं या ब्रेड बहुत खाते हैं, तो वो ध्यान रखना है. और रोटी खानी है तो मिक्स्ड रोटी इज बेटर, जो आटा और जैसे बाजरा या बेसन वगैरह डालते हैं जिसको मिस्सी रोटी कहते हैं, दैट इज मच हेल्थियर. सो यू विल सी कि दीज आर लिटिल लिटिल थिंग्स यू कैन डू टू अवॉइड गेनिंग वेट एंड स्टेइंग हेल्थी. नेक्स्ट लाइफ. सो ग्लूटेन फ्री वाला क्या है? नहीं, वो ग्लूटेन फ्री तो सिर्फ उनके लिए है जिनको इनटॉलरेंस है, बहुत कम लोग हैं और ओवर डायग्नोस्ट है. दैट यू कैन ईट व्हाट यू लाइक जस्ट इन मॉडरेशन. नेक्स्ट स्लाइड. स्मोकिंग मैंने बोला, टोबैको स्मोक इन एनी फॉर्म, च्यूइंग और स्मोकिंग इज एब्सोल्युटली शुड बी बैंड. नेक्स्ट स्लाइड.
बैंकिंग आप लोग तो करते नहीं हो तो इसलिए बोलने की जरूरत है कि नहीं. तो दो स्मॉल ड्रिंक्स मतलब 30 सीसीज 4 टाइम्स अ वीक इज अलाउड. पर ये नहीं है कि आपने सारा वीक नहीं पिया तो वो छोटा एक वाई आई टेल यू वाई नॉट बिकॉज आई एम अ मॉरलिस्ट बट द पॉइंट इज के द मोर एल्कोहल लेवल गोज अप इन द ब्लड द मोर इट विल रूइन मतलब स्क्रेप द आर्टरीज. वो एसिडिक होता है ना तो वो डैमेज करेगा. इसलिए रिपीटेडली ड्रिंकिंग लार्जर क्योंकि हमारे अनफॉर्चुनेटली इंडिया में तो स्मॉल ड्रिंक भी तो इतनी होती है ना. So, इसीलिए you have to be conscious of it. If you want to stay, especially if you have overweight, you should be careful. क्योंकि उसके बाद फिर क्या होता है तली हुई चीजों खाने का शौक मतलब अर्ज आती है इमीडिएटली. सो देर आर मेनी साइड इफेक्ट्स ऑफ एल्कोहल. सो जैसे मैंने बोला कि वी अ लॉट ऑफ टाइम्स पीपल ड्रिंक टू ब्रेक स्ट्रेस. आई मीन दिस अ वेरी कॉमन थिंग कि घर पहुंचते ही चंदू विस्की लाना तो शाम हो गई तो बॉटल खोलनी चाहिए. But a lot of it is related to stress also. So maybe if you do a combination of two small drinks and alone, maybe that give you stress. मतलब I am not. मैंने ये lecture दिया बिहार में तो अखबार में छप गया तो नीतीश का फोन आया मुझे कि आपने तो मेरा सारा बर्बाद कर दिया. सबको मैंने बोला बैंड है बिल्कुल खराब है शराब. आप कहते हो दो ड्रिंक पी लो. So this is a fact. Okay, so in other words you have to live in moderation. You can do everything depending on the need of your body. If your cholesterol is high then you must avoid tali hui cheeze. If it is not so bad you can have a samosa sometime once a week or something, or maybe one or two pakoras or one puri aloo, you know, once every 2 weeks or something. You do that but in proportion. So ye nahi ki koi cheez banned hai. क्योंकि ये पुराना जोक है कि एक बंदा आदमी गया डॉक्टर के पास कहने लगा मुझे 100 साल जीना है तो मेरे को क्या करना पड़ेगा. उसने कहा जी एक तो 9 बजे सो जाओ नो विस्की नो दिस नो सेक्स नथिंग. तो उसने बोला कि अगर जो मैं ये सब करूंगा तो गारंटी 100 साल जीऊंगा. उसने कहा आई बी ए तो नहीं गारंटी करता मैं 100 साल जीओगे पर ऐसा लगेगा कि 100 साल हो गए. So that's also a very important thing to understand that one must live, but one must live intelligently. That's the whole message of this evening. And all this information is available, except that we tend to forget it. अब मैं भी समझता हूँ कि अगर जो मेरे सामने एक समोसा पड़ा है और डॉक्टर ने बोला है कि अगर जो ये समोसा खाओगे तो 5 मिनट आपकी लाइफ कम हो जाएगी और नहीं खाओगे तो 85 साल में 5 मिनट बढ़ जाएगी. उसने क्या देखा अभी तो खा लो. सो इट्स अ नेचुरल टेंडेंसी इट्स अ ह्यूमन थिंग वी ऑल डू इट. समोसे की मैं बात इसलिए करता हूँ क्योंकि मेदांता में समोसा इज इवन बेटर देन द मेडिसिन. कभी आप आओगे तो सोशली मिलने तो याद दिला देना समोसा खिला. ओके नेक्स्ट. तो ये समरी है उसकी कि हाउ यू कैन जस्ट मॉडरेट एक्टिविटी मीन्स 40 मिनट्स ऑफ वॉक 4 times, 5 times a week, yoga, healthy eating, reduce alcohol, and then keep your weight under control. If you can do these 5 things for yourself, you'll be okay. Next, so I'm jaldi jaldi chalta hu. Abhi I'll just tell you something about Medanta because which is my pride. Next slide. अच्छा ये इसको मैं अभी skip कर रहा हूँ पर ये बताना चाहता हूँ आपको कि as age increases, every 10 years your body changes. So what you can do at 30, you can't do at 40. Or the most important thing in this slide is that green is young age, 30 to 50. Yellow is 50 to 70. And 70 and above is red. Okay. So if you just look at the first graph, that is muscle mass. As you get older, your muscle mass goes down. Your body's structure, skeletal, your immunity and your health depends on muscle. Because muscle consumes energy, will keep you fit, it keeps your body upright, you don't become like this. And it is the first loss. So if you just walk, you are not making muscle.
Walking is will give you some muscle in the legs, but nothing to do in the upper body. So along with exercise of that, you must do some weights, even light weights, to keep the muscle mass of your body on your chest, on your arms, is strong. And you will feel you'll age so much healthier. Your immunity will be so much high, okay, you will be able to avoid at least 75% of the diseases that other people have, just by your muscle mass. Baki to will take a long time. Aage chalo. Aage. So, aage. Aur aage. Ye hota hai, jo muscle, ye, your spine starts going like this, and then you start becoming like this. You see that all the time. Right? So, next slide. So, I'll tell you how we test it. Let's hope this video will work. So, we have this new technology in which without X-ray we can actually scan the full body's structure. And you will see, we can see the muscle mass, we can see the soft tissue, we can see what is the healthiness of the skin, right, with this. And then what we do is we look at the spinal system. You'll be surprised how many people have deformity in their spine without knowing. And aging, your back pain, knee joint destruction, ankle pain, this all is related to your skeletal system. So we make you walk on an electronic treadmill, and you can see how the body moves when you walk. And if there is a more than 3-degree tilt in your pelvis, you know your joints are going to go. So you can correct it immediately by making some muscles stronger than others. Next slide. Chest is repaired. Bilkul. Absolutely. But I'll show you next time. See, this will give you exactly how your foot falls, where the pressure is, especially diabetics, because they break down their feet. So this is amazing technology. It's German technology, but we have put together three things together. Next slide. Next slide. This is a robot. We put you in the robot, it will test every muscle group of yours. So you know what the imbalance is in your body, whether you are going to get back pain is a very common thing. Right? You can immediately cure back pain by understanding which muscles are weak and bringing them back into balance. It's amazing technology. Next slide. So ये तीनों चीजें इकट्ठी हो गए पूरा वो बॉडी का स्ट्रक्चर निकल आता है. नेक्स्ट स्लाइड. सो आई कीप टॉकिंग अबाउट योगा बिकॉज आई एम अ बिलीवर. नेक्स्ट स्लाइड. आई थिंक द बेस्ट थिंग यू कैन डू फॉर योरसेल्फ इज योगा. अच्छा, सो व्हाई डिड आई मेक मेदांता? दैट्स जैसे आपने बताया कि आई हैड बिल्ट अ स्कॉट्स हार्ट इंस्टीट्यूट एंड रैन इट फॉर 20 ईयर्स इन 2003. And I'm old enough, aap sabse meri umar badi hai, kyunki I would have retired if I was one of you. So the main thing is, India was called an underdeveloped country, the fifth developed, then almost developing country, and then they said it is emerging market. They don't call it India. Even now, I'm wondering why the hell, I came back to India because I am a crazy Indian, ke matlab India has to be the top of the world. And humne prove bhi kiya, doctors around the world are the best anywhere. I mean, I've proven it, hundreds and thousands of other doctors have proven it, ki we have better brains than anybody in the world. That I can tell you. And we have better skills also. But we don't have the environment, the ecosystem, the discipline, the systems, the processes. So we are a disorganized society. That's why we are called emerging market. Because we are not masters of our own destiny. We are just surviving. And we take pride in being copycats. Ke wo humne wo drug wahan bani, yahan humne usko reverse engineer karke bana ke bech di sasti. That's what we are doing. We don't have original molecules. So I thought that the reason why in medicine we are behind is that we do institutions like Harvard, Mayo, Cleveland Clinic, Stanford, where all research and new knowledge comes. But they are doing research themselves. So we, that is an institution which then not only give the best treatment, but will be a laboratory of new medicine, will be fusion between Ayurveda, other Indian traditional medicines, and modern medicine. Because modern medicine is very good, very invasive, very expensive. And we will give an environmental or do surgery or will do radiation.
But Ayurveda, work, body, we will get. Ayurveda and traditional medicine, Yunani, homeopathy, all want to make the body strong to fight the infection, fight the disease. We say, your body, let's get it for you. That's it. So if you combine the power of them, is there a medicine which will come more powerful, half the price and half the tax? If we can do that and it emerges out of India, then will be known India and medicine. This belief I made with the other. Next time. Okay, we will, yeah, so we have given all the, whatever is happening in Mayo, Harvard, Cleveland Clinic is happening here, no problem. We just finished our JCI recertification. The team leader said to us, he said, only one hospital I've seen in the US better than yours. So that's a good compliment. But our work on the other side of creating the new medicine is work is going on, but it will take another few weeks. But we already have a lot of new success. So ek mein photo dikha do bada mat because must wrap up. Yeah, so we opened in 2010 and it has been in the world. We have the best doctors, we have all the best system, and if we take pride in that, but that I operate every day and my slogan is, if you cannot get an, if somebody does not want to operate on you anywhere, what I say, operating on the inoperable. So we should be the last stop for every disease. If you can't treatment nahi ho sakta, then we should give it a try. That's the idea. Chalo, this is that Ayurveda slide. We have done a lot of work, and another time I can share it with you, but it will take a long time. So if you want any questions, and one thing I want to show you, which may be pertinent to you, you probably know, next slide, is our flying ambulance. So we are in Indore, we are in Ranchi, and we are here. Lucknow is being built, and Patna is being built. So this is I created an ICU in the sky. We have taken a plane, converted it into an intensive unit. So we bring patients from anywhere, up to 6 hours flight from here. And this is like full treatment going on in the plane, including cardiac arrest, resuscitation, everything. Okay, thank you. Thank you, sir. So, max 10 minutes. Oh, but what? So the rest of this we have for years is family history. No. No disease that says the guy. Has he had a red test? So is he easy testing? So sir, have you looked at all the history? Just I want to investigation to know the No, so, see, the back and forth, when you have the kitchen, you would not have because it's not invested, it's a non-investing, it will tell that the practice is not. Now, many people, okay, and we have to go whether to put them on medicines to reduce cholesterol or life, or because we have somebody on cholesterol life, they will have to override potential, they start developing side effects. So to rule that out, see, is it even necessary to give somebody on the anti-statins? If not, then you just follow them 3-5 years for the test. So I think if somebody has any anxiety, that's the way to find out. What 5 basics would you say for diabetes, sir? Why do you need for diabetes? If you are regular, you have a family history of diabetes, then the best thing to do is to do your regular fasting and 2 hour post-therapy. If this family history of diabetes, then you should have glucose test. That is over. What we do, we make you drink 50 grams of glucose, and then for the next 4 hours, take serial blood sugars to see if you have a tendency or not. So it's a proactive test. That's the only 2 things you need to do. A1C. That is it. If your basic blood sugar is high, then HbA1c we do to see what is the history of the last 3 months. Because if your blood glucose is not good in the last 3 months, your hemoglobin gets affected. That's why we say HbA1c, and it will tell us that your control was poor. It won't tell you today. Today you do the regular test, but it will tell you the history. It helps to control it. Sir,
So if, hello, yeah, so if your cholesterol is not very high or is in the normal range, then you are allowed 2 teaspoons, not tablespoons, 2 teaspoons of asli ghee if you can find it, then you are allowed that per day. Is that enough? 2 teaspoons. Good morning, sir. This is Neetu. I'm the IG with the JNK Zone. Sir, good morning. First, I'd like to express our gratitude for taking out the time to be the last day and to be able to explain in very, very normal terms as to what we should be doing. My question would be specifically for the women constabulary. We would want to know, is there anything specific that they should be really careful about? One, because of the kind of stress levels, two, because of the uncertainty levels, and three, because of the kind of duty hours that they put in. So, as I said, that first is stress is a very important factor in decreasing your ability to fight disease. Because with stress, you are actually exhausting some of your enzymes, your brain, serotonin and all that. So to keep your immunity alive, yoga, I keep saying it again and again, which is a simple word, yoga is the dharma. If you have time to do yoga for even 15-20 minutes, there are exercises in it which will keep your body strong and flexible, because that will one way give you, and the breathing exercises of yoga will actually recharge your brain. It's not a secret. What you are doing with yoga breathing exercises is you are delivering double the oxygen to your brain. It's like being in a hyperbaric chamber where the level of oxygen will be doubled to your brain. Your recovery and your restoration of your essential enzymes in your brain will become faster, much faster, double speed. So I think that the basic thing every person who's in the force should be taught yoga and to be encouraged to do yoga and at least the breathing exercise on a daily basis for 5 to 10 minutes. Nobody can say you don't have time for 5 to 10 minutes. You can be sitting on the pot and doing it if you like. There's no problem. So I'm saying that there are many techniques to protect yourself. And that is one thing, and the regular checkup of your blood to see your cholesterol, your high blood pressure level, those things are essential. But in addition to that, if you incorporate yoga in your life, I think that's the best you can do to yourself. Actually, sir, about use of salt, sir. Aapne bola sir, upar se salt nahi dalna chahiye. Kam dalna chahiye. इतना कोई हानिकारक नहीं है, ये कंपल्शन होती है ना कि हर चीज खाओ उसके ऊपर सॉल्ट डाल दे, वो नहीं होनी चाहिए। जो फ्रेंच फ्राइज होते हैं या वो जो पैकेट में मिलते हैं वो चिप्स वगैरह, वो उसको थोड़ा अवॉइड करे। भैया मेरे को ये प्रॉब्लम मेरे को हॉस्पिटल में भी है, तो मैंने क्या किया गया कि बोला कि परौंठियां मत दो, भी ये अनहेल्थी होता है। डॉक्टर स्ट्राइक पे चले गए कि हम भी बात छोटे ना हमें तो खाने दो, तो वी हैव टू रिस्टोर नॉट ईट इन एवरीथिंग। तो वहां आप जाओगे मेरे हॉस्पिटल में तो बहुत अनहेल्थी फूड वही मिलेगा। Bypass, but there are some locations, like at the very ostium, you can dilate it with a stent. But God forbid the stent gets up into a problem, then you are in serious trouble. So today, around the world, mostly left mains will be bypass. More reliable, safer, and longer. Secondly, sir, post CABT, would you like to put the patient on dual antiplatelet or single antiplatelet? What level? In the first year dual, after that single. Are you a doctor? Yeah, all the doctors. Oh really?
No, not all of them. Those who've been listening. First grade, Bahati is the doctor. I should have been more careful. Sir, very grateful to you for a wonderful and very informative lecture. I have two questions, sir. One for myself. I just started to jog and run early in the morning. So I just wanted to know how good or bad it is to run post 40 or say 45. And is it advisable to only walk? Because I get conflicting opinions that running is very good. Some say jogging is very good. Some say walking is very good. So I'll give you the formula. It's known as jogging. Jogging is that you are walking so fast that if you walked any faster, you'll be jogging. That's jogging. So slow jog, but a low impact jog. That's all. But if you are doing high impact on hard surface, that's not good. Thank you so much. Very appropriate to hear that, sir. Another question: as a mother of young kids, I have a boy 18 and a girl 17. And as any other youngsters, they are much into junk food, and yoga is definitely not their favorite area. So how do I incorporate? So as I told you, that body changes by decade, and the only time you can abuse your body and not destroy it is before the age of 30. So then if you have not lived your life properly at the right time, so you have to be age appropriate. For hormone injections, sir. I have a question I need to do. Thank you, Professor. Right. So we have one question, sir. I'm from Guwahati, sir. Dr. Bimal Kumar speaking, sir. Done. Gentlemen, we're done with the time. No, thank you. Question. You already asked the question. Yeah. Sorry about that. Let's go. But you know what you can do? You can put my email. Yeah, somebody wants to check out you. We can put the email. I'll be very happy to connect. You know, these people are far off, so they can. Especially from the frontier. Yeah. Anytime. So I am behalf of DGC Appiah. Take this opportunity to thank you for giving a very comprehensive, educative, highly informative talk on heart to heart. This will help us not only improving our heart health, but also promoting heart health. I'm really grateful you have such a decision. Skip surgery and go spare time for us. I appreciate your concern for the postman. I sincerely thank you for sparing the time. I also thank all the ops directorate, admin directorate, IT directorate, whoever is involved in organizing this program for their efforts and this call. Thank you all. I would request Special Agent to present your point of view. Sir, we request you to join us for tea, sir. 5 minutes, sir. 5 minutes, sir. All of you are requested to come up for tea.